अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो मॉड्यूल है, इस पे जैसे मैंने पहले बताया, इस पे हम बात करेंगे कार्डियक साइकिल के बारे में। अब अगर चाहिए है फिजियोलॉजी का टॉपिक, लेकिन ये हमें हेल्प करेगा अगले टॉपिक्स जो कि मेडिसिन से रिलेटेड है वो समझने में। और वो क्या है, हमारे पास जो हार्ट साउंड्स हैं, S1 और S2 जो कि नॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं, और S3 और S4 जो कि एबनॉर्मल हार्ट साउंड है, इन पे बात करेंगे। ओपनिंग स्नैप क्या होता है, इजेक्शन क्लिक जो है ये क्या होता है, इन पे बात करेंगे। इसके अलावा जो वेल्वुलर मसले हैं, जैसे माइट्रल वॉल के मसले और एआर्टिक वॉल के मसले, ज्यादातर माइट्रल और एआर्टिक वॉल में प्रॉब्लम्स होती हैं। क्यों? जैसे मैंने पहले बताया कि आपका जो हार्ट है, जो लेफ्ट साइड की जो सर्कुलेशन है, लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट एट्रियम वाली, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। क्यों प्रेशर ज्यादा होता है? क्योंकि इसने पूरे सिस्टम को ब्लड डिलीवर करना है थ्रू एआर्टा। तो इसलिए एआर्टा के अंदर जो है प्रेशर ज्यादा है। चूंकि लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर ज्यादा है, चूंकि प्रेशर ज्यादा है, इसलिए इस लेफ्ट वेंट्रिकल के साथ जिन जिन वेल्व्स का वास्ता पड़ता है, वो ज्यादा प्रेशर बर्दाश्त करते हैं, तो उनके खराब होने का चांस भी ज्यादा होता है। तो इसलिए ज्यादा प्रॉब्लम्स आपके माइट्रल वॉल में होती हैं और एआर्टिक वॉल में होती हैं। तो हम ये जो माइट्रल और एआर्टिक वॉल की प्रॉब्लम्स हैं, उन पे बात करेंगे। जैसे माइट्रल वॉल की क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, रीगर्जिटेशन हो सकती है माइट्रल वॉल की, स्टीनोसिस हो सकती है माइट्रल वॉल की, माइट्रल वॉल का प्रोलैप्स हो सकता है। ठीक है। इसी तरह एआर्टिक वाल्व की रीगर्जिटेशन हो सकती है, एआर्टिक वाल्व की स्टीनोसिस हो सकती है। तो जो वेल्वुलर लीजन्स हैं, इन पे भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कार्डियक साइकिल पे और S1 S2 पे। तो हमें पता है कि हमारा जो नॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं वो S1 है और S2 है। S1 कब होती हैं और S2 कब होती हैं, ये बात समझ लें कि दोनों एज ए रिजल्ट ऑफ क्लोजर होती है। जाहिर है, आप जब दरवाजा बंद करते हो तो आवाज पैदा होती है ना दरवाजे से। यस सर। जब ओपन करते हो फिर तो नहीं आवाज। तो जब दरवाजा, इसी तरह जब वाल्व बंद होते हैं तो उनसे एक फिजियोलॉजिकल साउंड प्रोड्यूस होती है। जब माइट्रल और ट्राइकस्पिड बंद होते हैं तो उनसे जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो है S1। तो इस S1 को अगर हम मजीद मतलब वो करें, सिंप्लीफाई करें, तो हम M1T1 कह सकते हैं। यानी माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व जब बंद होते हैं तो उनसे ये S1 प्रोड्यूस होता है। S2 कब प्रोड्यूस होता है? जब एआर्टिक और पल्मोनिक वाल्व बंद होते हैं। ठीक है। अब देखो, जो एआर्टिक और पल्मोनिक वाल्व है ना, ये जब बंद होते हैं तो ये बिल्कुल एक टाइम पे बंद नहीं होते। इनके दरमियान थोड़ा सा गैप होता है। और ये जो थोड़ा सा गैप है, ये ये गैप फिजियोलॉजिकल गैप होता है। यानी ये कोई पैथोलॉजी नहीं है, ये हर इंसान में होता है। और इस फिजियोलॉजिकल गैप की वजह से मैं ये कह सकता हूँ कि जो S2 होता है, इसकी स्प्लिटिंग होती है। ये आवाज जब आप सुनोगे तो ये दो टुकड़ों में सुनोगे, स्प्लिट हो जाती है ये आवाज इनटू A2, और थोड़ा सा वक्फा होता है उसके बाद P2। फिजियोलॉजिकल गैप की वजह से स्प्लिटिंग होती है S2 की। और हम इसके जो दो कंपोनेंट हैं A2 और P2, ये अलग अलग सुनने को मिलते हैं, तो इसको फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग कहते हैं। ठीक है। यस समझ सर। आइए यस सर। यस सर। कि फर्स्ट एआर्टिक वॉल्व क्लोज, एआर्टिक वॉल्व पहले बंद हो जाता है, उसके बाद थोड़ा सा टाइम होता है और उसके बाद पल्मोनिक वॉल्व बंद होता है। So first aortic wall closes, then pulmon closes. Hence, there is a small physiological gap which causes splitting of the second heart sound. That's why we always write S2 as A2 and P2. समझ नहीं आई आप लोगों को? क्योंकि फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग है। अब ये क्यों होता है? हर चीज की रीजन ढूंढो, तब आपके लिए मेडिसिन इजी होगी। कोई आपसे ये पूछे कि भाई, लेट सपोज ये इस साइड से ये एआर्टा निकला है ना, और इस साइड से ये पल्मोनरी आर्टरी निकली है। हम यहाँ पे एआर्टिक वाल्व है
और ये आपके पास पल्मोनिक वाल्व है। समझ नहीं आ रही? सर आ रही। ये आपके पास पल्मोनिक वाल्व है। अब ये जो एआर्टिक और पल्मोनिक हैं, ये जब बंद होते हैं तो इससे S2 साउंड प्रोड्यूस होती है। लेकिन ये थोड़ी सी स्प्लिटेड होती हैं, दो टुकड़े होती हैं। जो पहला टुकड़ा आप सुनते हो वो इस एआर्टिक के बंद होने की वजह से होता है। हम A2 क्यों पढ़ रहे हैं? A2 मैंने क्यों कहा? क्योंकि ये S2 के कंपोनेंट है ना। यस सर। S1 तो माइट्रल और ट्राई कस्पिड वाला था। S2 एआर्टिक और पल्मोनिक वाला है। तो इसको जब हम स्प्लिट करते हैं तो हम A2 और P2 लिखते हैं। अब देखो, गौर से सुनो। बेसिकली होता क्या है, ये ऐसे नोड है। हम्म ऐसे नोड से क्या होता है, इम्पल्सेस सारे एट्रिया में जाते हैं। फिर ये एवी नोड है, यहाँ पे आते हैं। एवी नोड से बंडल ऑफ हिस में आते हैं। बंडल ऑफ हिस से बंडल ब्रांचेस में आते हैं। ये राइट साइड का बंडल ब्रांच और ये लेफ्ट साइड का बंडल ब्रांच। अब गौर से सुनो, ये जो राइट साइड का बंडल ब्रांच है ना, ये वाला राइट बंडल ब्रांच का रेफ्रेक्टरी पीरियड जो है वो लेफ्ट बंडल ब्रांच की निस्बत डिफरेंट है। इसलिए यहां तक जब करंट पहुंचती है तो वो स्लोली पहुंचती हैं एज कंपेयर टू लेफ्ट साइड वाला। ये जल्दी पहुंच जाती है। चूंकि लेफ्ट साइड पे करंट जल्दी आ जाती है, इसलिए लेफ्ट वेंट्रिकल जल्दी कंट्रैक्ट हो जाता है और लेफ्ट वेंट्रिकल जल्दी खाली हो जाता है। और इसलिए एट यानी एआर्टिक वाल्व पहले बंद हो जाता है। उसके फौरन थोड़ी देर बाद पल्मोनिक वाल्व बंद होता है। क्यों? क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल के पास जो ये बंडल ब्रांच गई हुई है, बंडल ब्रांच, और राइट साइड की जो बंडल ब्रांच है, इनमें फर्क। क्लियर हो गई ये बात? जो लेफ्ट बंडल वाली है, यहाँ पे करंट जल्दी पहुंच जाता है, लेफ्ट वेंट्रिकल जल्दी कंट्रैक्ट हो जाता है, एआर्टा से के थ्रू जल्दी ब्लड निकल जाता है। तो इसलिए एआर्टिक वाल्व बंद हो जाता है, क्योंकि ब्लड जब निकल गया तो एआर्टिक वाल्व तो बंद होगा ना। तो इसलिए एआर्टिक वाल्व पहले बंद हो जाता है एज कम्पेयर टू पल्मोनिक वाल्व। तो इसलिए थोड़ा सा गैप होता है जो कि फिजियोलॉजिकल है। अब हम कार्डियक साइकिल की बात कर लेते हैं। यहाँ तक समझ आई है ना S1 और S2 की? यस सर। यस। अब कार्डियक साइकिल की बात कर लेते हैं। देखो, हमें पता है कि हमारा हार्ट 1 मिनट में 60 से 100 दफा बीट करता है ना। यस सर। हमारा नॉर्मल हार्ट रेट 60 से 100 है। अगर 60 से लो हो तो हम इसको क्या कहते हैं, ब्रेडिकार्डिया। ब्रेडी का। और 100 से ज्यादा हो तो हम इसको टेकिकार्डिया कहते हैं। नॉर्मल हार्ट रेट जो है 60 से 100 है। 60 से कम ब्रेडी, 100 से ज्यादा टेकी। अब ये जो लेट सपोज एक बंदा है, उसकी नॉर्मल हार्ट बीट 70 बीट्स पर मिनट है। 70 बीट्स पर मिनट यानी उसका हार्ट रेट 70 है। 1 मिनट में 70 दफा हार्ट बीट हो रहा है। अब हर जो बीट है ना, हर बीट, इस बीट के अंदर सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों आते हैं। यानी एक सिस्टोलिक और एक डायस्टोलिक, इसका मतलब एक बीट होता है। समझ नहीं आई आप लोगों को? सर आ गई। 70 बीट्स पर मिनट का मतलब 1 मिनट में 70 दफा ये हार्ट जो है वो बीट करता है। और हर बीट करने में एक सिस्टोलिक होता है और एक डायस्टोलिक होता है। जाहिर है, कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन, कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन। तो एक कंट्रैक्शन और एक रिलैक्सेशन, इससे बनती है एक बीट। समझ नहीं आई आप लोगों को? सर आ गई। जी सर। अब जो ये जो एक बीट है, यानी सिस्टोली और डायस्टोली या कंट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन, ये जो एक बीट है, ये एक बीट तकरीबन 0.8 सेकंड्स में होती है। यस सर। जीरो और टू। इस एक बीट में और इस एक बीट में ये सारे काम होते हैं। नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5, ये सारे के सारे काम इस एक बीट में होते हैं। एक बीट में क्या है, सिस्टली और डायस्टली है ना। यस सर। 0.3 सिस्टली है। 0.5 ठीक है। सेकेंड। तो
हाँ, तो अब देखो हमारे पास, एक दफा फिर सुनो, नॉर्मल हार्ट रेट 60 से 100 है, 60 से कम हो ब्रेडी, 100 से ज्यादा हो टेकी। अब लेट सपोज एक बंदा है, उसका एवरेज जो हार्ट रेट है वो 70 बीट्स पर मिनट है, बीपीएम, बीट्स पर मिनट। अब जब हम कहते हैं कि बीट, इस एक बीट का क्या मतलब, इस एक बीट का मतलब एक सिस्टोलिक और एक डायस्टोलिक, यानी एक दफा कंट्रैक्शन और एक दफा रिलैक्सेशन, इसको एक बीट कहते हैं। अब ये जो एक दफा कंट्रैक्शन और एक दफा रिलैक्सेशन है ना, ये 0.8 सेकंड्स में होती हैं। और इसमें ये मंदरजा झेल 5 जो काम हैं ये होते हैं। और ये जो 5 काम हैं ये थ्रू साइकिल होते हैं। इस तरह पूरा हो गया तो दोबारा, इस तरह तो दोबारा, इस तरह तो दोबारा, इस तरह तो दोबारा, इस तरह तो दोबारा, इस तरह। तो ये एक साइकिल चलता है और इसको हम क्या कहते हैं, कार्डियक साइकिल। समझ नहीं आ रही आप लोगों को? करा रहे हैं। मैं मजीद अब इसको क्लियरिफाई करूंगा। ठीक है, हम जैसे जैसे आगे जाएंगे ये चीज क्लियर होगी। देखो, सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले क्या होता है, एट्रियल सिस्टली। यानी अगर मैं यहाँ पे ड्रा करूं तो इजी होगा कि ये आपके जो ऊपर दो हैं, ये जो ऊपर दो हैं ये क्या है, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम। तो राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम कंट्रैक्ट होते हैं, इसको कहते हैं एट्रियल सिस्टम। सिस्टली। चलिए। पहले क्या होता है, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम दोनों इकट्ठे कंट्रैक्ट होते हैं। और इनकी कंट्रैक्शन को, ये चूंकि एट्रिया कंट्रैक्ट हुए हैं ना, इसको हम कहते हैं एट्रियल सिस्टली। अब देखो, जब एट्रिया कंट्रैक्ट होगा तो इस कंट्रैक्शन के नतीजे में एट्रिया के अंदर जो प्रेशर है वो ज्यादा होगा या नहीं होगा? सर होगा। होगा। कंट्रैक्शन के नतीजे में एट्रिया के अंदर प्रेशर ज्यादा होगा या नहीं होगा? जब एट्रियल सिस्टली होगी, यानी राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम दोनों कंट्रैक्ट होंगे, तो कंट्रैक्शन के नतीजे में इनके अंदर प्रेशर ज्यादा होगा। अब ये प्रेशर ज्यादा होगा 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 होगा, एक टाइम ऐसा आएगा कि ये प्रेशर बहुत ज्यादा होगा। और ये प्रेशर ज्यादा होने की वजह से माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व ये दोनों ओपन हो जाएंगे। ये दोनों क्या हो जाएंगे, ओपन। ओपन हो जाएंगे। अब देखो, सबसे पहले क्या हुआ, एट्रियल कंट्रैक्शन हुई ना। यस सर। एट्रियल सिस्टली में क्या हुआ, एट्रियल कंट्रैक्ट हो रहे थे दोनों, लेफ्ट और राइट। और इनकी कंट्रैक्शन की वजह से एट्रिया के अंदर प्रेशर रेज हो रहा था। और प्रेशर जब बहुत ज्यादा रेज हो जाता है तो इसके नतीजे में ओपनिंग हो जाती है माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व की। जब माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होंगे तो लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम में जो ब्लड था वो कहाँ चला जाएगा, वेंट्रिकल में। बोथ वेंट्रिकल। वेंट्रिकल्स में। यस जाहिर सर। है, ये जब वाल्व ओपन होंगे तो ब्लड जो है वो यहाँ से निकल के लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल में आएगा ना, यस जिसकी सर। वजह से लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल की फीलिंग हो जाएगी। तो ये जो लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल की फीलिंग होती है, 30% फीलिंग जो है ये एट्रियल सिस्टली में होती है। जो एट्रियल सिस्टली वाला फेज था, ये समझ में आ गया? यस सर। यस तो सर। कार्डियक साइकिल का सबसे पहला स्टेप है कि एट्रिया के अंदर सिस्टली होती है, कंट्रैक्शन होती है। अब देखो, ब्लड कहाँ चला गया है, सर। वेंट्रिकल्स। वेंट्रिकल्स में चला गया है ना, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल में चला गया है। यस सर। अब गौर से सुनो, जब ब्लड राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा तो एट्रिया के अंदर प्रेशर दोबारा से कम होना शुरू होगा या नहीं होगा, क्योंकि यस ब्लड तो सर। इससे चला गया है नीचे। तो जब लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम के अंदर प्रेशर कम हो जाएगा तो दोबारा से ये वाल्व क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे सर। बंद हो जाएंगे। मैंने इनको डिसअपियर कर दिया, मतलब बंद हो जाएंगे। अब देखो, ब्लड कहाँ पर है, वेंट्रिकल्स में। वेंट्रिकल में। वेंट्रिकल में आया हुआ है। यस सर। अब वेंट्रिकल में आप ब्लड आया हुआ है, क्या मैं ये कह सकता हूँ, ये इस साइड पे मैं ड्रा कर देता हूँ एआर्टिक वाल्व,
और इस साइड पे मैं ड्रा कर देता हूँ पल्मोनिक वाल्व। ठीक है, क्या मैं ये अब अच्छा, ब्लड जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल में है, और लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट हो रहे हैं, लेकिन जिस टाइम ये कंट्रैक्ट हो रहे हैं उस टाइम एआर्टिक वाल्व भी बंद है, पल्मोनिक वाल्व भी बंद है। मैं इनको बंद कर देता हूं। एआर्टिक वाल्व भी बंद है और पल्मोनिक वाल्व भी बंद है, और ऊपर जो माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व थे वो भी बंद है, लेकिन वेंट्रिकल्स के अंदर कंट्रैक्शन हो रही है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये आइसो वॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन है, यस क्योंकि सर। वेंट्रिकल से न ब्लड निकल रहा है वॉल्यूम एआर्टिक एंड पल्मोनरी वाल्व, और न इसके अंदर आ रहा है। सारे वाल्व बंद हैं और वेंट्रिकल कंट्रैक्ट हो रहे हैं। तो ये जो कंट्रैक्शन है जिसमें वेंट्रिकल के अंदर न ब्लड आ रहा है न ब्लड निकल रहा है, तो इस कंट्रैक्शन को हम कहते हैं आइसो वॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन। तो दूसरे नंबर पे जो स्टेप है एट्रियल सिस्टोली के बाद, वो आपका है आइसो वॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन। ठीक है, यस मैंने आप सर। लोगों को बताया कि ब्लड चूंकि एट्रिया से वेंट्रिकल में आ चुके हैं, तो वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर रेज्ड हो रहा है ड्यू टू फिलिंग इन द एट्रियल सिस्टोल। वो जो एट्रियल सिस्टोल में फिलिंग हुई थी ना वेंट्रिकल की, यस सर। उसकी वजह से अब वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर ज्यादा हो रहा है। और जब ये प्रेशर और एट्रिया में कम हो रहा है, क्योंकि वेंट्रिकल में ब्लड आ गया है ना, तो वेंट्रिकल में अब प्रेशर ज्यादा हो रहा है। इसी तरह इस साइड पे भी वेंट्रिकल में प्रेशर ज्यादा हो रहा है, और ऊपर जो है वो प्रेशर कम हो गया एट्रिया में, इसलिए माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। क्लोजिंग ऑफ द माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वाल्व, और इनसे S1 प्रोड्यूस होता है। ठीक है, यस यस। सर। अब इस टाइम माइट्रल वाल्व भी बंद हो गया है, ट्राइकस्पिड वाल्व भी बंद हुआ है, और एआर्टिक और पल्मोनरी वाल्व तो वैसे ही बंद थे पहले से। हाँ, ब्लड वॉल्यूम जो है वो न वेंट्रिकल के अंदर जा रहा है और न वेंट्रिकल से निकल रहा है। इस टाइम पे वेंट्रिकल की जो कंट्रैक्शन है, इसको हम कहते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन। तो पहले कार्डियक साइकिल में पहला स्टेप है एट्रियल सिस्टोली का, दूसरा स्टेप है आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन का। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन में एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी हुई जो कि पेपर में हर वक्त पूछते हैं। वो एक्टिविटी क्या है? S1 साउंड। S1 साउंड। क्लोजिंग अगर एंड। कोई आपसे पूछे कि कार्डियक साइकिल के कौन से फेज में S1 प्रोड्यूस होता है, तो आपने कहना है आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन, क्योंकि इस टाइम माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व जो बंद होते हैं, क्लोज होते हैं, वो आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन में होते हैं। ठीक है, यस सर। यस सर। सर ये अब भी देखो स्प्लिट हो होता है सर? जी, ये S1 भी स्प्लिट होता है सर जी? नहीं उस पर हम बाद में बात करेंगे, पहले ये सुनो। अब देखो, वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर बढ़ रहा है ना, यस सर। क्योंकि वेंट्रिकल लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट हो रहे हैं और इनके अंदर ब्लड मौजूद है। ब्लड की कंट्रैक्शन, वेंट्रिकल की कंट्रैक्शन की वजह से जो अंदर ब्लड पड़ा हुआ है उसमें प्रेशर ज्यादा हो रहा है, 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 हो रहा है। तो जब प्रेशर बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो इसके नतीजे में एआर्टिक वाल्व भी खुल जाएगा और पल्मोनिक वाल्व भी खुल जाएगा। और जैसे ही एआर्टिक और पल्मोनिक वाल्व खुलेंगे, तो इनके खुलने से एक आवाज प्रोड्यूस होगी जिसको हम कहते हैं इजेक्शन क्लिक। जैसे ही ये एआर्टिक और पल्मोनिक वाल्व खुलेंगे, ब्लड बड़ी तेजी के साथ इधर भी जाएगा एआर्टा में और इधर भी जाएगा पल्मोनरी आर्टरी में। तो इस टाइम जो ब्लड इजेक्ट हो रहा है बाहर, इससे एक आवाज प्रोड्यूस होगी जिसको हम क्या कहते हैं, इजेक्शन क्लिक। अब देखो, रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन हुई ना, वेंट्रिकल के अंदर सिस्टली हो रहा था, प्रेशर जो है वेंट्रिकल के अंदर कंट्रैक्ट ज्यादा हो रहा था क्योंकि आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन जो ऊपर हो रही थी। जब प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया तो इसके नतीजे में ओपनिंग हो गई एआर्टिक और पल्मोनरी वाल्व्स की, और
जैसे ही एआर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व ओपन हुए तो उनसे एक क्लिकिंग साउंड सुनाई देती है, जिसको हम क्या कहते हैं? इजेक्शन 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 क्लिक। इजेक्शन क्लिक का मतलब एआर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व ओपन हो गए। तो जैसे ही ये ओपन होते हैं, इनसे ब्लड निकल जाता है। तो ब्लड लीव्स बोथ वेंट्रिकल, लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल से ब्लड निकल जाता है, क्योंकि एआर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व ओपन हो गए। और ये चूंकि बहुत तेजी के साथ निकलता है, इसलिए इस स्टेज को कहते हैं रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन। तो इजेक्शन क्लिक जो है, ये कौन से कंपोनेंट ऑफ द कार्डियक साइकिल में, कौन से स्टेप में सुनाई देती हैं? रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन में। क्लियर हो गई ये बात? यस यस सर। सर। अब गौर से सुनो। अब जब ब्लड निकल गया है एआर्टिक और पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि अब दोबारा से लेफ्ट वेंट्रिकल में भी प्रेशर कम हो गया और राइट वेंट्रिकल में भी प्रेशर कम हो गया, क्योंकि ब्लड तो इनसे निकल गया है? यस सर। यस सर। ऐसा होगा ना? होगा सर। तो जब वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर कम होगा, तो आपके जो एआर्टिक वाल्व है ये भी बंद हो जाएगा और पल्मोनिक वाल्व भी बंद हो जाएगा। और जब एआर्टिक और पल्मोनिक वाल्व बंद होगा, तो इससे कौन सी आवाज प्रोड्यूस होगी? S2। S2 प्रोड्यूस होगी ना। एआर्टिक और पल्मोनरी बंद हो गए। यस क्यों सर। बंद हो गए? क्योंकि प्रेशर कम वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर कम हो रहा है, क्योंकि वेंट्रिकल से ब्लड निकल चुका है, तो अब वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर कम हो रहा है। तो अब देखो, जैसे ही S2 आपको सुनाई देगा, इसका मतलब एआर्टिक और पल्मोनरी बंद हो गए हैं, और माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व तो पहले से बंद थे। तो अब जो वेंट्रिकल्स हैं दोनों, ये रिलैक्स करेंगे, क्योंकि ब्लड तो इनसे निकल चुका है। यस सर। अब इनकी रिलैक्सेशन होगी, और ये जो रिलैक्सेशन है, इसको हम कहते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। क्योंकि न अब वेंट्रिकल के अंदर ब्लड आ रहा है, न वेंट्रिकल से निकल रहा है। एआर्टिक और पल्मोनरी बंद है, ऊपर माइट्रल और स्टेनोसिस बंद है, और वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स हो रहे हैं। तो इस रिलैक्सेशन को हम आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन कहते हैं। तो हमें ये पता चला कि आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन के जस्ट स्टार्ट में आपको S2 सुनाई देता है। S2 क्या है? एआर्टिक और पल्मोनरी का बंद होना। जैसे ही एआर्टिक और पल्मोनरी बंद हो जाती हैं, आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन शुरू हो जाती है, क्योंकि अब न वेंट्रिकल के अंदर ब्लड आ रहा है न निकल रहा है। तो ये जो आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन है, क्या हुआ? एज द ब्लड लीव्स द वेंट्रिकल इन द रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन, ये जो पिछला स्टेप था रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन वाला, इसमें ब्लड निकल गया ना यस दोनों सर। वेंट्रिकल से। अब क्या होगा? प्रेशर इन द वेंट्रिकल डिक्रीज, क्योंकि ब्लड तो निकल गया। तो जब प्रेशर कम होगा, तो इसके नतीजे में एआर्टिक एंड पल्मोनरी वाल्व क्लोजेज। ठीक है। यस सर। अब उसमें भी एआर्टिक वाल्व क्लोजेस फर्स्ट एज कंपेयर टू द पल्मोनरी वाल, ये मैंने आपको समझा दिया। इसलिए फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग होती है S2 की। पहले आपको A2 सुनाई देता है, थोड़े से वक्फे के बाद आपको P2 सुनाई देता है, क्योंकि एआर्टिक और पल्मोनरी थोड़े गैप से बंद होते हैं। माइट्रल भी बंद है ऑलरेडी, ट्राइकस्पिड भी पहले से बंद है, अब एआर्टिक और पल्मोनरी भी बंद हो गए। तो ना ब्लड वॉल्यूम वेंट्रिकल के अंदर कमिंग एंड नॉट गोइंग आउट ऑफ द वेंट्रिकल। तो इस टाइम पे जो वेंट्रिकल रिलैक्स होंगे, इट इज कॉल्ड आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। तो अगर कोई आपसे पूछे कि इस स्टेज में, इस कंपोनेंट में कौन सी मेजर एक्टिविटी हुई? सर S2। S2। ये पेपर में आता है। तो अब देखो, एक है इसका कंसेप्ट वाला तरीका, ये तो मैंने आपको समझा दिया। अब लेकिन अगर आप पेपर में तो इतना सोच सकते नहीं हैं कि आप सोचो कि वो ये रहे। तो सिंपल टेक्निक ये है कि आपके पास पूरे कार्डियक साइकिल में आइसोवॉल्यूमेट्रिक वाला एक कंट्रैक्शन है और एक आइसोवॉल्यूमेट्रिक वाला रिलैक्सेशन है। तो जो आइसोवॉल्यूमेट्रिक वाला कंट्रैक्शन है, इसमें होती है S1, और जो रिलैक्सेशन है उसमें होती है S2। ठीक है। तो यस सर। इसको आप इस तरह याद कर सकते हो। देखो, पहले C आता है ना, क्लास का जो CR होता है,
उसमें पहले सी आता है फिर आर आता है। तो इससे याद रखो कि चूंकि पहले सी आता है तो इसलिए आईवीसी में S1 और आईवीआर में S2। ये एक तरीका है इसको याद करने का। अब देखो यहां तक इस बात की समझ आ गई। यस सर। यस सर। अब देखो गौर से सुनो, वेंट्रिकल से ब्लड निकल चुका है। अब वेंट्रिकल क्या हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। एआर्टिक वाल्व भी बंद है, पल्मोनरी भी बंद है, और ऊपर माइट्रल और ट्राइकस्पिड भी बंद है, और वेंट्रिकल क्या हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। तो रिलैक्सेशन के नतीजे में प्रेशर मजीद कम हो जाता है, इनमें मजीद कम हो जाता है, और इतना कम हो जाता है कि ऊपर जो माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व थे ये ओपन हो जाते हैं। ये क्या हो जाते हैं, ओपन। ओपन हो जाते हैं। और जैसे ही ये ओपन होते हैं तो ये जो राइट एट्रियम है ये भी ब्लड से भरा हुआ होता है, लेफ्ट एट्रियम भी ब्लड से भरा हुआ होता है। जैसे ही माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होते हैं तो एट्रिया की कंट्रैक्शन के बगैर, एट्रिया की सिस्टली के बगैर, अंडर द इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी ब्लड खुद ब खुद ऊपर से नीचे आता है, और इसको कहते हैं पैसिव फीलिंग। यानी फीलिंग ऑफ द वेंट्रिकल हो रही है लेकिन एज ए रिजल्ट ऑफ एट्रियल कंट्रैक्शन नहीं हो रही, एज ए रिजल्ट ऑफ ग्रेविटी हो रही है, क्योंकि ब्लड ऊपर इतना ज्यादा जमा हो गया था। तो क्या हो गया, वेंट्रिकल की फीलिंग हो गई ना। यस सर। यस सर। और रैपिड। ये बहुत जल्दी हुई, और ये एट्रियल की कंट्रैक्शन के बगैर यानी पैसिव खुद ब खुद फीलिंग हुई। अब देखो, ड्यू टू वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, और जो वेंट्रिकल पहले रिलैक्स हो रहा था, द प्रेशर इनसाइड द वेंट्रिकल डिक्रीजेस, और प्रेशर इतना कम हो जाता है कि ऊपर माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाते हैं, और इस ओपनिंग के नतीजे में भी एक स्नैपिंग साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको ओपनिंग स्नैप कहते हैं। ये वाल्व जब ओपन होते हैं ना तो इनकी ओपनिंग से भी एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हम ओपनिंग स्नैप कहते हैं। जब पेशेंट को माइट्रल स्टेनोसिस हो जाए यानी माइट्रल वाल्व तंग हो जाए तो ये ओपनिंग स्नैप लाउड हो जाती है, ये फिर बहुत ऊंची हो जाती है। इस पे हम आगे जाके बात करेंगे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ओपनिंग स्नैप स्नैप कब प्रोड्यूस होता है, जब रैपिड। रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फीलिंग होती है, माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होते हैं तो इनकी ओपनिंग से एक ओपनिंग स्नैप आवाज प्रोड्यूस होती है, और वेंट्रिकल की फीलिंग होती है, वेंट्रिकल में ब्लड आता है, और ये पैसिव फीलिंग होती है। अब देखो, ये जो पैसिव वेंट्रिकुलर की फीलिंग है ना, वेंट्रिकल की फीलिंग का 70% वो इस स्टेज में होता है। वेंट्रिकल के अंदर जो ब्लड आया था उसमें 70% इस स्टेप में आया, और 30% एट्रियल सिस्टली में आता है। देखो, ये आखिरी स्टेज था ना, रैपिड यस सर। वेंट्रिकुलर फीलिंग वाला। इसमें यहाँ पे ऊपर जितना ब्लड था बहुत ज्यादा जमा हो गया था। जैसे ही माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हुए खुद ब्लड ऊपर से नीचे आया। तो लेट सपोज अगर ये 100 ml था ना, तो 100 ml में से खुद ब खुद जो आया वो कितना ml था, 70। बाकी जो 30 ml ऊपर रह जाता है। अब गौर से देखो, वो 100 ml था, सिस्टम। 100 ml में 70% चला गया है। अब 5 के बाद दोबारा ये साइकिल रिपीट होगा तो दोबारा एक होगा ना, एट्रियल सिस्टली। यस तो सर। जो बकाया 30% था वो एट्रिया एट्रिया की कंट्रैक्शन के नतीजे में थोड़ा बहुत ब्लड जो 30% था वो ऊपर से नीचे आ जाएगा। तो हमें ये पता चला कि जो वेंट्रिकल की फीलिंग है वो एक खुद ब खुद होती है पैसिव फीलिंग, जो कि कार्डियक साइकिल का सबसे आखिरी स्टेज है, और एक एक्टिव फीलिंग होती है जिसमें एट्रिया कंट्रैक्ट होते हैं और ब्लड ऊपर से नीचे आता है। तो ये आपका कार्डियक साइकिल है, ये इस तरह चलता रहता है। एट्रियल सिस्टली होती है, फिर आईवीसी, फिर रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन, फिर इसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, फिर रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फीलिंग। ये एक साइकिल पूरा हो गया। अब ये साइकिल दोबारा सिरे से रिपीट होता है, एट्रियल सिस्टली, आईवीसी, रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन, और हर हार्ट बीट में एक साइकिल होता है, यहां से लेके यहां तक एक हार्ट बीट में होता है। और इस हार्ट बीट में सिस्टली भी है और डायस्टली भी है, कंट्रैक्शन भी है और रिलैक्सेशन भी है। समझ आइए आप लोगों को, यस सर। कार्डियक साइकिल की समझ आई है।
यस सर। यस सर। ठीक है, अब ये देखो दोबारा से वो जो मैंने ऊपर बताया था, पहले एट्रियल सिस्टली हुई थी ना, और एट्रियल सिस्टली के नतीजे में एट्रिया के अंदर प्रेशर ज्यादा हो गया था, और वो प्रेशर जब ज्यादा हुआ तो उसके नतीजे में माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हो गए, जिसकी वजह से ब्लड ऊपर से नीचे आया। हाँ, यस सर। यस सर। ब्लड जब नीचे आया तो वेंट्रिकल के अंदर ब्लड आ गया, अब वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर ज्यादा हो गया, और ये दोनों माइट्रल और ट्राइकस्पिड क्या हो गए, बंद। और बंद हो गए। एआरटिक और पल्मोनरी तो पहले से बंद थे। अब ये जो कंट्रैक्शन होगी वेंट्रिकल की, इसको हम क्या करेंगे, आईवीसी कहेंगे, आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन। इसके बाद क्या होता है, कंट्रैक्शन के नतीजे में जो वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर था वो ज्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से एआरटिक और पल्मोनरी वाल्व ओपन हो जाते हैं, और इनकी ओपनिंग से एक इजेक्शन क्लिक वाली आवाज पैदा होती है, और ब्लड जो है वो बाहर निकलता है। अब ब्लड बाहर निकल गया ना, यस यस सर। सर। तो अब अच्छा, ये जो ब्लड बाहर निकला इसको वेंट्रिकुलर सिस्टली कहते हैं, रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन भी कहते हैं, वेंट्रिकुलर सिस्टली भी कहते हैं। अब चूंकि ब्लड वेंट्रिकल से निकल गया है, तो वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर जो है वो ऊपर से नीचे आ गया, यानी कम हो गया है प्रेशर, तो अब ये एआरटिक और पल्मोनरी दोबारा क्लोज हो गए, और माइट्रल और ट्राइकस्पिड तो पहले से ही क्लोज थे। तो इस टाइम ये जो रिलैक्सेशन होगी इसको हम क्या कहते हैं, IVR। आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन के नतीजे में प्रेशर मजीद कम हो जाएगा वेंट्रिकल्स के अंदर, प्रेशर कम यस होगा तो माइट्रल और ट्राइकस्पिड ओपन हो जाएंगे, और इनकी ओपनिंग से ओपनिंग स्नैप सुनाई देगी। समझ आइए, और यस सर। पैसिव फीलिंग होगी खुद ब खुद, यस सर। 70%। 70%। इसके बाद दोबारा एट्रियल सिस्टली होगी, दोबारा ये साइकिल रिपीट होगा। तो ये आपका कार्डियक साइकिल है। क्लियर हो गई ये बात, यस सर। समझ आई है सबको? यस। हम्म। यस सर, मुझे तो आई है। अच्छा, अब देखो इस डायग्राम में, आप देखो ये वीडियो आप सबके साथ शेयर कर लो ताकि ये बार बार देख ले, ठीक है? थोड़ा ओ, सा इसको बार बार देखेंगे तो समझ और भी मजीद क्लियर हो जाएगी। देखो, अगर इस डायग्राम में हम देखें, लेट सपोज मैं यहाँ पे ड्रा कर देता हूँ, ये S1 है ना, S1, यस सर। और यहाँ पे S1 किधर है, ये है। तो अब देखो S1 के बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या एक्टिविटी हुई थी, S1 के बाद क्या सर। एक्टिविटी, वेंट्रिकुलर की सर, सिस्टली हुई थी सर। नहीं नहीं, एक्टिविटी की बात कर रहा हूँ, कौन सा काम हुआ था, काबिल जिक्र काम क्या हुआ था, इजेक्शन क्लिक सुनाई दी थी ना। यस सर। तो इसलिए S1 के, ये S1 है ना, S1 के फौरन बाद ये मैंने क्या लिखा है, इजेक्शन क्लिक। तो इजेक्शन क्लिक अगर कोई आपसे पूछे कि कब होता है, तो आप क्या कहोगे, S1 के बाद। S1 के बाद इजेक्शन क्लिक होता है, तो यहां पर भी S1 के बाद इंजेक्शन। इजेक्शन क्लिक हुआ है। समझ नहीं आ रही आप लोगों को? सर आ गई है रैपिड वेंट्रिकुलर इंजेक्शन में। ठीक है, तो ये S1 है ना, ये S1 है, ये S1 है। S1 के फौरन बाद क्या हुआ, ये विच इज इजेक्शन क्लिक। अब गौर से देखो, इजेक्शन क्लिक के बाद क्या हुआ, क्या एक्टिविटी हुई, क्या काबिल जिक्र काम हुआ, S2, S2 प्रोड्यूस हुआ, एआर्टिक और पल्मोनिक वाल्व बंद हुए, बंद हो गया। हुआ ना। तो यस सर। इसलिए यहाँ ये S2 हो गया, और S2 के बाद क्या काबिल जिक्र काम हुआ, सर वेंट्रिकुलर फीलिंग हुई। नहीं फीलिंग तो हुई, लेकिन काम क्या हुआ, माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हुए ना, यस सर। यस और सर। उनकी ओपनिंग से ओपनिंग स्नैप की आवाज हुई ना, यस सर। तो ये आपका ओपनिंग स्नैप हुआ। तो S1 के बाद इजेक्शन क्लिक, S2 के बाद ओपनिंग स्नैप। समझ आई है? यस सर। अब गौर से सुनो नेक्स्ट बात, ठीक है? जब माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होंगे, यानी ओपनिंग स्नैप होगी, तो रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी ना,
अंडर द इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी 70% ब्लड ऊपर से एट्रिया से वेंट्रिकल में आ जाएगा, आएगा ना। yes sir, यस yes सर। sir, अब गौर से सुनो, अगर किसी बंदे को कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो और पिछला जो वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन थी उसका ब्लड भी अभी तक सारा नहीं निकला हो, क्योंकि हार्ट कंट्रैक्ट नहीं हो सकता, तो इस ऑलरेडी पड़े हुए ब्लड के साथ जब ऊपर से आके ब्लड टकराएगा तो S3 वाली आवाज प्रोड्यूस होगी या नहीं होगी? yes sir, होगी ना। तो Yes. इसलिए ओपनिंग स्नैप के बाद चूंकि वेंट्रिकल की फीलिंग होती है, तो अगर किसी बंदे को कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो तो उन लोगों में हमें एक इजाफी साउंड सुनाई देता है जिसका नाम है S3। तो S3 आपको ओपनिंग स्नैप के बाद सुनाई देता है। समझ आई है? yes sir, अब गौर से सुनो ये आखिरी बात, S4 कब प्रोड्यूस होता है मैंने आप लोगों को समझाया था। अगर किसकी हाइपरट्रॉफी हो जाए, atrium, एट्रिया की, अगर लेट सपोज एट्रिया की दीवारें मोटी हो जाए, गौर से सुनो, तो ये जो हाइपरट्रॉपिक एट्रिया है ये जब कंट्रैक्ट होगा तो इसकी कंट्रैक्शन के नतीजे में S4 सुनाई देता है। अब मुझे बताओ इन स्टेप्स में अगर मैं इसको एक कहूं, 1 2 3 4 5, ये जो S4 है ये कहां पे सुनाई देगी मुझे? सर ये एट्रियल सिस्टोली में हो। वेरी गुड। देखो जो एट्रियल सिस्टोली है स्टेज 1, इसमें एट्रिया की कंट्रैक्शन होती थी ना। यस तो सर। अगर yes sir, किसी बंदे को एट्रियल हाइपरट्रॉफी हो तो एट्रियल सिस्टोली जब होगी, जब एट्रिया कंट्रैक्ट होगा तो इससे S4 वाली आवाज सुनाई देगी। तो यहाँ पे पैथोलॉजिकल साउंड में S4 लिख देता हूँ। yes sir, अब क्योंकि ये बन बड़े गया था। मजे वाली बात, यस अब बड़े मजे वाली बात, क्या मैं ये कह सकता हूँ कि S4 जो है ये S1 से पहले सुनाई देती है? यस सर। क्योंकि इसके बाद एट्रियल सिस्टोली के बाद आईवीसी होगा ना, और आईवीसी में तो S1 सुनाई देती है। तो अगर किसी बंदे को एट्रियल हाइपरट्रॉफी हो तो इसमें S4 सुनाई देगा और S4 S1 से पहले सुनाई देगा। तो ये देखो ये S4 है और इसके बाद होता है दोबारा से S1। तो S1 से पहले S4 सुनाई देता है। S4 को हम एट्रियल गैलप रिदम भी कहते हैं क्योंकि ये एट्रिया की कंट्रैक्शन की वजह से ये पैथोलॉजिकल साउंड प्रोड्यूस होती है। S3 को हम वेंट्रिकुलर गैलप रिदम कहते हैं क्योंकि ये वेंट्रिकल के उसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। तो आई होप कि ये आप लोगों को क्लियर हो गया है। सर क्लियर है। तो yes sir, ठीक है, दोबारा से इंशाल्लाह इस पे कल बात करेंगे।